My dear friends, today we shall discuss about the cough in children या छोटे बच्चों में खांसी की जो परेशानी हो जाती है, ख़ास तौर से बदलते मौसम में। और अभी सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है, तो छोटे बच्चों के लिए खांसी के बारे में हम बात करते हैं कि उनको कैसे इससे बचाया जा सके। बदलते मौसम में छोटे बच्चे खांसी जुकाम की चपेट में सबसे जल्दी और आसानी से आ जाते हैं। इनमें इम्यूनिटी बढ़ाने और सर्दी खांसी का असर कम करने के लिए हम कुछ घरेलू उपायों की बात करेंगे आज। क्योंकि डॉक्टर के पास तो दौड़ ही सकते हैं, लेकिन अगर हमें घर में ही कुछ ऐसे इलाज मिल जाए जो कि ज़रूरत भी है, क्योंकि बार बार कहाँ डॉक्टर के पास दौड़ेंगे, तो पहले हम घर पे ही इलाज करेंगे। जैसे कि सर्दी के मौसम के दौरान जुकाम के बच्चों में जुकाम हो जाने पे तरल पदार्थ की मात्रा बढ़ा देनी चाहिए। इससे बच्चों में पानी की कमी नहीं होती है और वे जल्दी ठीक भी होते हैं। थोड़ी थोड़ी देर में उन्हें गुनगुना पानी, सूप, दूध आदि पिलाते रहना चाहिए। इससे उनको बहुत आराम मिलेगा। एक और चीज़ है, ये तो जनरल हुई, अब मैं पर्टिकुलर की बात करता हूँ। वी आर टॉकिंग अबाउट समथिंग पर्टिकुलर। हल्दी का दूध। दूध में बच्चा अगर सिर्फ दूध पीता हो तो उसके दूध में चुटकी भर हल्दी पाउडर मिला दीजिए। हल्दी में एंटीसेप्टिक गुण होता है और जो वायरल इन्फेक्शन को रोकने में मददगार होता है। सुबह शाम बच्चों को हल्दी वाला दूध पिलाने से खांसी और सर्दी में राहत मिलती है और ये बहुत ही कारगर उपाय है। अब दूसरा उपाय, तुलसी और अदरक की चाय। 8-10 तुलसी के पत्ते और आधा इंच अदरक किस के उसमें 300 मिलीलीटर पानी में डालकर उबाल लें। उबाल के उसको अच्छी तरह से छान लें और इसको ठंडा कर लें। ठंडा करके थोड़ा थोड़ा चम्मच से बच्चे को देते रहें। ये उपाय केवल बच्चों के लिए ही नहीं है, अगर बड़े लोग हैं तो ज़्यादा ले सकते हैं, आधा कप ले सकते हैं। बच्चों को कुछ कुछ बूंदें, आधा चम्मच बार बार देना चाहिए। इससे सर्दी खांसी में बहुत जल्दी राहत मिलती है। अब हम बात करते हैं मालिश। 100 मिलीलीटर सरसों के तेल में 8-10 लहसुन की कलियां छोटे छोटे टुकड़े में काट कर मिलाएं और इसे गर्म कर लें और तब तक गर्म कर लें जब तक कि लहसुन काला न हो जाए। अब इस तेल को गुनगुने गर्म रख के फिर बच्चे की छाती, पीठ, पसलियों और तलवे पर मालिश करें। आप देखेंगे इससे बच्चे को राहत मिलेगी। अब हम एक और बात करते हैं, अजवाइन। इसके बारे में आपने कम ही सुना होगा कि अजवाइन भी इसमें फ़ायदा करती है, लेकिन हाँ, करती है। 1 चम्मच अजवाइन को अच्छी तरह से भूनकर कपड़े में बांधकर बच्चे के पास रख दें। इसकी गंध से बच्चे को सांस लेने में राहत मिलेगी, केवल गंध से। आप ये समझिए कि कुछ करना ही नहीं है। अजवाइन को भूना, एक कपड़े में बांधा और बच्चे के पास, तकिए के पास या कहीं भी रख लिया, और उसकी गंध से, उसकी सुगंध से बच्चे को राहत मिलेगी सांस लेने में। अजवाइन के तेल से मालिश करना भी बहुत आज लाभकारी होता है। इसके लिए सरसों के तेल में मिलाकर उबालकर छान लें। अजवाइन को सरसों के तेल में मिलाएं, उबालें और छान लें और ठंडा होने के बाद इस तेल से बच्चे की मालिश करें। इससे बहुत आराम मिलेगा। तो कितने काम की बातें हैं, और सब घर में हैं। सब चीज़ें घर में मिल जाती हैं जनरली हमारे घर में, और हमको कहीं दौड़ने की ज़रूरत नहीं डॉक्टर के पास, और पहले इसका बच्चों का इलाज हो जाता है। बड़े भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे जैसे उनकी, लेकिन क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा होती है। थैंक यू वेरी मच। आप लोग स्वस्थ रखें, बच्चों को भी स्वस्थ रखें और स्वस्थ रह के जीवन का आनंद लें। हमें सब्सक्राइब करें, सुनते रहें हमारे वीडियोज़। धन्यवाद।